सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। मैं हूं जस फ्रॉम सेवन जस हेयर एंड मेकअप एकेडमी मुंबई से। दोस्तों अभी एक क्वेश्चन और आया था, मैं अभी देख रहा था, तो उसमें क्वेश्चन बिल्कुल जैसे पीछे पूछा था कि स्ट्रेटनिंग के बाद में हम लोग क्रिम्पिंग टोंग्स कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। सेम किसी ने पूछा है कि हम लोग केराटिन के बाद में क्या ये सब कर सकते हैं। तो दोस्तों आप केराटिन के बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन सेम आंसर है, बहुत ज़्यादा बार नहीं करना चाहिए, बार बार नहीं करना चाहिए। ओकेजनली आप कर सकते हैं, लेकिन बार बार भले वो स्ट्रेटनिंग की हो या केराटिन किया हो, आपको ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बालों को ख़राब कर रहा है। जितना आप ज़्यादा हीट बालों को देंगे उतना ही ज़्यादा आपके बाल डैमेज होंगे, ड्राई होंगे, पोरस होंगे। तो आप बिल्कुल इन चीज़ों को अवॉइड करें, हीट को अवॉइड करें और कोशिश करें कि आपके बालों को और ज़्यादा हेल्दी करें। हेल्दी रखने के लिए भी और क्या क्या करना होगा अगली वीडियो में बताऊंगा आप लोग को। बहुत सारी चीज़ें हैं, ऐसे बहुत सारे खाना हैं जिसे हम खा करके अपनी ग्रोथ भी फास्ट कर सकते हैं। ये मैं बताऊँगा आपको अगली वीडियो में। बहरहाल केराटिन करने के बाद भी ऐसा नहीं है कि आप रोज़ कर सकते हैं, कभी कभार आपको करना है तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। ब्लो ड्राई, टोंग्स, क्रिम्पिंग या आपको कुछ हेयर डूज करने होंगे तो बिल्कुल कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लव यू इंडिया। और हाँ, अगर आप लोगों को कोर्सेज ज्वाइन करने हैं तो आप हमारी मुंबई में वर्सोवा में, जो कि अंधेरी में वर्सोवा है, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। डोंबिवली ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि हमारी सेंट्रल लाइन में है मुंबई के। नवी मुंबई में आप हमारी खारघर एकेडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। मुंबई से बाहर की बात करूं तो आप पटना में, पुणे में, चेन्नई में और लखनऊ में भी आप एकेडमी ज्वाइन कर सकते हैं। और सब एकेडमीज बहुत अमेजिंग है, बिल्कुल जितने भी मुंबई के बाहर भी एकेडमीज हैं बिल्कुल ज्वाइन करें। और मुझे लगता है कि मुंबई आकर के आपको टाइम भी ज़्यादा लगता है, तो आप बिल्कुल बाहर की भी एकेडमी ज्वाइन करें। मुंबई आना चाहते हैं तो इसी नंबर पे व्हाट्सअप करें, आपको आना है तो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।